यदि आप सोते समय नींद में खर्राटे लेते हैं तो यह कोई आम समस्या नहीं है, इसके गंभीर परिणाम भी हो सकते हैं। खर्राटे लेने वाला व्यक्ति स्वयं तो परेशान होता ही, साथ में परिवार जो भी आसपास सोने वाले लोग होते हैं वो भी साथ में परेशान होते हैं, उनकी भी नींद पूरी नहीं हो पाती। खर्राटे भरने से आँखों पर इसका बहुत ही बुरा प्रभाव होता है। ग्लूकोमा, काला मोतियाबिंद होने का भी खतरा बढ़ जाता है। कामकाज में चिड़चिड़ापन, पाचन क्रिया अनियंत्रित हो जाती है। वैज्ञानिक आधार पर जो लोग खर्राटे लेते हैं उनका जीवन समझ लो अल्प हो जाता है, क्योंकि वह सामान्य तरीके से नींद पर्याप्त मात्रा में नहीं ले पाते हैं। कारण है खर्राटे लेने की वजह से सांस खींचने में जो मांसपेशियों पर दबाव पड़ता है, मतलब ताकत लगानी पड़ती है, जिसकी वजह से फेफड़ों में वायु दाब में असामान्य परिवर्तन होते हैं, जो कई प्रकार के रोगों की समस्याएं पैदा करते हैं। रक्त में जब ऑक्सीजन की मात्रा कम होने लग जाती है, इससे हृदयघात का भी खतरा बन जाता है। इसलिए ऐसी अगर समस्या से ग्रस्त हैं तो योग्य चिकित्सक से परामर्श लें एवं उपचार अवश्य करें।